एक कप अरे चाय वाह, पीने पे चाय। 100 रुपए मिलेंगे तो तुम कितनी चाय पी सकते हो? इसके लिए चाय मैं के 20 शॉट पी पे मैं लूंगा भाई बनवा साहब। रहा था बहुत सारी चाय, और ये है पहला कप जो मेरा दोस्त आराम से पी गया, क्योंकि चाय वाह, उसकी फेवरेट है। 3 कप चाय पी तो के बड़ा ये उठा खतरनाक लिया लड़का है भाई। चौथा कप। पता नहीं इतनी धूप में भी चौथा वो चाय इतनी दोस्तों, सारी वीडियो चाय को लाइक कैसे कर पी दो रहा भाई। है। चाय पिए जा रहा था, इसीलिए मैं अरे और चाय ले खतरनाक आया बच्चा उसके है भाई। लिए। जैसी चाय थोड़ी ठंडी हो जाती वो एक बार में पी इसके जाता तो सारी। मजे हो 9 गए भाई। कप चाय मेरा दोस्त अभी तक पी चुका है। हालत थोड़ी 9 खराब हो रही कप। है, लेकिन दोस्तों वो चैनल अभी को भी नहीं रुकने सब्सक्राइब कर वाला, दो और भाई। इतनी गर्मी की वजह से उसका चश्मा गिर गया। अरे लेकिन वाह।